नमस्कार दोस्तों, अपने चैनल विजय मास्टर मिक्स पर मैं आज आपके लिए करंट अफेयर्स और न्यूज़पेपर अपडेट्स 28 जनवरी से 3 फरवरी 2018 के बीच के बताऊंगा। शुरू में आपसे एक बार कहना चाहूँगा कि पिछले वर्ष 80% वन लाइनर करंट अफेयर्स मेरे ही चैनल से आए थे, तो बहुत जल्दी आपके लिए सारे के सारे मैं कवर कराता जाऊँगा। आप बहुत सारे टॉपिक्स पर बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल विजय मास्टर मिक्स पर देख सकते हैं। बहुत कम समय में सारे पॉइंट्स आपके सामने क्लियर होते जाएंगे। शुरू में एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन दबाइएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। वीडियो में इन टॉपिक्स मैं कवर करूँगा एक एक करके इस क्रम में आपके सामने आते जाएंगे। शुरुआत में अंतर्राष्ट्रीय खबरों से करूँगा। जुआन ओरलैंडो हर्नांडेज हॉन्डुरस के प्रेसिडेंट बने हैं। हॉन्डुरस एक सेंट्रल अमेरिका में कंट्री है और इस पद को उन्होंने दूसरी बार हासिल करा है। वो हॉन्डुरस नेशनल पार्टी से हैं और हॉन्डुरस की कैपिटल है टेगुसिगाल्पा। मिलोस ज़ेमान प्रेसिडेंट बने हैं चेक रिपब्लिक के। उनका झुकाव रशिया की ओर है, जिसका वहाँ के विपक्ष निंदा भी कर रहा है। ज़ेमान जी की पार्टी है चेक सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी। इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे जनवरी 27 को था, जिसका थीम था होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस एंड एजुकेशन आवर शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। साउली निनिस्टो नए राष्ट्रपति बने हैं फिनलैंड के। इस पद को उन्होंने दूसरी बार हासिल करा है, माफ़ कीजिएगा दोबारा हासिल करा है, और वो यूरोपियन पीपल्स पार्टी से हैं। मलेशिया ने फिल्म पद्मावत को प्रतिबंध लगा दिया है क्योंकि उनका कहना है कि इसमें मुसलमानों को गलत छवि में पेश किया गया है। धरती पर सुपर मून, ब्लू मून और ल्यूनर इक्लिप्स तीनों एक साथ पहली बार 31 जनवरी 2018 को पड़े। चंद्रग्रहण कहते हैं ल्यूनर इक्लिप्स को। अब्दुल्ला यमीन की सरकार, जो कि प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव्स है, उसको अभी काफ़ी घनघोर निराशा का सामना करना पड़ा है क्योंकि मोहम्मद नशीद, जो कि मालदीव्स डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं और जेल में हैं अपने समर्थकों के साथ, उनको रिलीज़ छोड़ने का आदेश कोर्ट ने दिया है। वर्ल्ड कैंसर डे 4 फरवरी को होगा, जिसका थीम रहेगा वी कैन आई कैन। राष्ट्रीय खबरें। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने आधार शब्द को हिंदी वर्ड ऑफ द 2017 चुना है। नेशनल इम्यूनाइजेशन डे जनवरी 28 को था। इस वर्ष का पहला मन की बात रेडियो पर 28 जनवरी 2018 को प्रसारित हुआ और प्रधानमंत्री ने इसमें फोकस किया वुमेन अचीवर्स पर, जिन औरतों ने सफलता हासिल करी है, और बिहार सरकार की दहेज के खिलाफ बनाई गई ह्यूमन चेन पर। माइग्रेंट लेबर को अब ऑरेंज पासपोर्ट नहीं मिलेगा, जो जाने वाली लेबर है उसके लिए, और जो पुराना ब्लू जैकेट का पासपोर्ट था वही अब दोबारा कंटिन्यू करा जाएगा। थार लिंक एक्सप्रेस की सेवाओं को 3 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। यह ट्रेन पाकिस्तान और भारत को जोड़ती है। पाकिस्तान में ये खोखेरे पार, जो कि कराची के पास है, वहाँ से चलती है, और मुनाबाव डिस्ट्रिक्ट इंडिया में यहाँ तक उसकी सेवाएँ रहती है, और ये एक वीकली ट्रेन है। फंजीसाइड और पेस्टिसाइड के कीटनाशक और फंजीसाइड के काफ़ी यूज़ होने के कारण, कवकनाशक के कारण, NHRC ने मालवा रीजन, जो कि पंजाब का खासतौर से है जहाँ पर इसका बहुत उपयोग होता है, तो पंजाब स्टेट को उन्होंने नोटिस जारी करा है, जिससे वहाँ पर काफ़ी अधिक इस्तेमाल होने से पानी में ये घुल मिल गया है और उससे मनुष्यों में काफ़ी डेडली बीमारियाँ फैल रही हैं। और इसी के नज़र चलते पंजाब ने एंडोसल्फान नामक घातक कीटनाशक को प्रतिबंधित कर दिया है। रक्षा संबंधित खबरें। विनबैक्स पहली मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि भारत और वियतनाम आर्मीज़ के बीच जनवरी 29 से 3 फरवरी तक जबलपुर में हुई। नेवी की तीसरी स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन INS करंज, इसको मुंबई में लॉन्च किया गया। इकॉनमी और बिजनेस से जुड़ी खबरें। इंटरनेशनल कस्टम डे 28 जनवरी को था और इस मौके पर अरुण जेटली जी, फाइनेंस मिनिस्टर, ने आइसटैब और आइसट्रैक नामक 2 टूल्स को लॉन्च किया। निफ्ट ने पोस्टमैन के लिए नई यूनिफॉर्म डिज़ाइन करी है जो कि खादी में बनाई गई है। वर्ल्ड बैंक ने $100 मिलियन का लोन तमिलनाडु को दिया है, जिससे कि अपनी ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुधार सकते हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने $200 मिलियन का लोन प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना यानी PM रूरल रोड प्रोग्राम को दिया है, जो कि 5 स्टेट आसाम, छत्तीसगढ़, MP, ओडिशा और वेस्ट बंगाल में जाएगी। ये पैसा वहाँ जाएगा। आप बजट पर एक अलग वीडियो जो मैंने बनाया है उसको मेरे ही चैनल विजय मास्टर मिक्स पर देख सकते हैं। सिर्फ 5 मिनट के अंदर बजट के सारे हाइलाइट्स आपके सामने होंगे और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई क्वेश्चन इसके बाहर
मुझे पूरी उम्मीद है नहीं आएगा। भारत ने अशगाबाट एग्रीमेंट को ज्वाइन कर लिया है और इससे भारत को पर्शियन गल्फ से लेकर के सेंट्रल एशिया तक ट्रेड करने में काफ़ी आसानी मिलेगी। गैल्वेनाइजिंग ऑर्गेनिक बायो एग्रो रिसोर्सेस धन, ये स्कीम का नाम है गोबर-धन जिसका पूरा नाम है, और इसमें बायोगैस को एग्रीकल्चरल और ऑर्गेनिक रिसोर्सेज से दोबारा बनाया जाएगा और इस प्रकार ऊर्जा जो तैयार की जाएगी उसको गांव में डिस्ट्रीब्यूट करके रूरल इकॉनमी सुधारा जाएगा। इस योजना का शुभारंभ कर दिया गया है। उत्तराखंड को 1500 करोड़ रुपए ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए मिले हैं। जैविक कृषि, कुछ चर्चित व्यक्तियों की बातें। डॉक्टर GS कलगट जो कि हरित क्रांति के जनक थे, पंजाब के, 92 वर्ष की आयु में आपका निधन हुआ। मोल्ट वॉकर जो कि प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट थे अमेरिका के, और उनका सबसे प्रसिद्ध कार्टून था बीटल बेली, 94 वर्ष की आयु में आपका निधन हुआ। इंगवार कंपराद जो कि स्वीडन के थे और इकेया नामक बिजनेस में फर्नीचर की जो चेन थी उसके मालिक भी थे, 91 वर्ष की आयु में आपका निधन हुआ। रंजन कपूर 75 वर्ष की आयु में आपका निधन हुआ। आप चेयरमैन थे ओगिलवी इंडिया के जो कि एक मार्केटिंग की फर्म है। फ्रांसिस्को न्यूनेज ओलिवेरा विश्व के सबसे बूढ़े व्यक्ति जो कि स्पेन के निवासी थे, 113 वर्ष की आयु में आपका निधन हुआ। दिनेश श्रीवास्तव नए चीफ एग्जीक्यूटिव बने हैं नेशनल फ्यूल कॉम्प्लेक्स के। नीलम कपूर नई डायरेक्टर जनरल बनी हैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की, साई की। ओतांथुल्लाल एक डांस की फॉर्म है जो कि केरल में होती है और काफ़ी हद तक कथकली से मिलती जुलती होती है। इसके बहुत प्रसिद्ध डांसर थे कलामंडलम गीतानंदन, आपका निधन हुआ 58 वर्ष की आयु में। विक्रम सिंह सिसोदिया नए चीफ डिमिशन बने हैं कॉमनवेल्थ गेम्स के जो इस वर्ष होंगे। कुछ चर्चित स्थानों की बातें। महाराष्ट्र सरकार ने नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में अप्रूव करी है जो कि गोदाजारी इस नामक स्थान पर बनेगी। चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल इंडिया में है और नागपुर के नीचे है। कुछ पुरस्कारों की बातें। रिपब्लिक डे परेड पर प्रथम पुरस्कार स्टेट्स में जो आप देखते होंगे टैब्ल्यू चलते हैं उनको, स्टेट्स में मिला है महाराष्ट्र को, मार्चिंग कंटिजेंट्स में मिला है पंजाब रेजिमेंट को, और मिनिस्ट्रीज ऑफ डिपार्टमेंट के टैब्ल्यू में मिला है खेलो इंडिया को। ग्रैमी अवार्ड्स संगीत के सबसे बड़े पुरस्कार हैं और ब्रूनो मार्स ने इसमें 6 पुरस्कार जीते। प्रकाश पादुकोणे को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया है बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया, बाई ने। पॉलिटिशियन ऑफ द ईयर के अवार्ड 2017, 16 और 15 के दिए गए। 2017 के लिए इस पुरस्कार को भर्तृहारी मेहताब ने जीता जो बीजू जनता दल के हैं। 2016 के लिए इसे दिनेश त्रिवेदी जी ने लिया जो कि तृणमूल कांग्रेस से हैं, और 2015 का पुरस्कार गुलाम नबी आज़ाद के पास गया जो कि कांग्रेस से हैं। यश चोपड़ा मेमोरियल पुरस्कार 2017 का आशा भोसले को दिया गया। लेजॉन डी ऑनर जो कि फ्रांस का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है जिसे नेपोलियन बोनापार्ट ने शुरू करा था, उसे प्रसिद्ध बंगाली अभिनेता सौमित्र चटर्जी को दिया गया है। एहसान दोगरा माची फैमिली हेल्थ फाउंडेशन प्राइज़ जो कि विश्व हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO देता है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, बहुत बड़ा पुरस्कार है और पहली बार किसी भारतीय ने इसे जीता है, और इसे जीतने वाले का नाम है डॉक्टर विनोद पॉल। शेष आनंद मधुकर ने साहित्य अकेडमी भाषा सम्मान पुरस्कार को जीता है। वो मगही लैंग्वेज में लिखते हैं जो कि बिहार और झारखंड में बोली जाती है। कुछ किताबों की बातें। स्पीकिंग ट्रुथ टू पावर, ये पी चिदम्बरम द्वारा लिखी गई किताब है। बॉर्न टू बी हैंग्ड, पॉलिटिकल बायोग्राफी ऑफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इसको सईदाइन हमीद जो कि भारत की हैं और फाइनेंस कमीशन की मेंबर भी रह चुकी हैं, उन्होंने लिखा है। लाइफ एमंग द स्कॉर्पियन, मेमोरीज ऑफ अ वुमेन इन इंडियन पॉलिटिक्स, इसको समता पार्टी की पूर्व सदस्य जया जेटली ने लिखा है। खेलकूद से जुड़ी खबरें। कैरोलाइन वोजनियास्की जो कि डेनमार्क की हैं, उन्होंने रोमानिया की सिमोना हैलेप को हरा करके महिलाओं का एकल ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस का खिताब जीता जो कि मेलबोर्न में हुआ। रोजर फेडरर स्विट्ज़रलैंड के, उन्होंने मैरिन सिलिक को क्रोएशिया के हरा करके 20वां अपना रिकॉर्ड एक्सटेंडिंग सबसे रिकॉर्ड को ओवर बढ़ाया है। पुरुषों का सिंगल्स ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस खिताब मेलबोर्न में जीता। रांची में 11 इवन
स्पोर्ट्स सीनियर नेशनल टेबल टेनिस चैंपियनशिप हुई, जिसमें पुरुषों का खिताब पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड ने हरियाणा को हराकर जीता। फीमेल में पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड भी ही दोबारा चैंपियन रहा और उन्होंने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को फाइनल में हराया। बेंगलुरु में सीनियर नेशनल स्नूकर चैंपियनशिप हुई, जिसमें पुरुषों का खिताब सुमित तलवार ने जीता चंडीगढ़ के, और महिलाओं का खिताब अमी कमानी ने जीता मध्य प्रदेश की। रिपब्लिक ऑफ साउथ अफ्रीका ने भारत को 2-1 से हराकर 3 टेस्ट मैचों की सीरीज़ जीती और मैन ऑफ द सीरीज़ रहे फरमान फिलेंडर। ढाका में 3 देशों का एक दिवसीय टूर्नामेंट खेला गया क्रिकेट का, जिसमें फाइनल में श्रीलंका ने बांग्लादेश को हराया और तीसरी टीम जो इसमें सम्मिलित हुई थी टूर्नामेंट की वो थी जिम्बाब्वे। जकार्ता में इंडोनेशियन ओपन बैडमिंटन खेला गया। इसके फाइनल में महिलाओं में ताई त्सु यिंग ने ताइपे की भारत की साइना नेहवाल को हराया। पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को 2-1 से हराकर 3 T20 सीरीज़ को जीता, जिससे मैन ऑफ द सीरीज़ रहे मोहम्मद आमिर। इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया को 4-1 से हराकर 5 वनडे इंटरनेशनल सीरीज़ को जीता और मैन ऑफ द सीरीज़ रहे जो रूट इंग्लैंड के। विस्ग आन जी जो कि नीदरलैंड्स में एक शहर है, वहाँ पर टाटा स्टील चेस चैंपियनशिप खेली गई, जिसमें नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन विजेता रहे। रांची में 11 स्पोर्ट्स नेशनल टेबल टेनिस चैंपियनशिप खेली गई, जिसके पुरुषों के फाइनल में अचिंता शरद कमल ने अमलराज को हराया, एंथोनी अमलराज को, और शरद कमल ने अपना 8वां रिकॉर्ड इक्वलिंग जो कि कमलेश मेहता के नाम रिकॉर्ड है उस रिकॉर्ड को बराबर किया। महिलाओं में सुतीर्था मुखर्जी ने जो कि वेस्ट बंगाल की हैं, उन्होंने पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड की मनिका दिल्ली की निवासी हैं, उनको हराया। मुंबई में कूच बिहार ट्रॉफी का फाइनल खेला गया। कूच बिहार ट्रॉफी अंडर 19 टेस्ट मैच फॉर्मेट BCCI का टूर्नामेंट है। इसके फाइनल में विदर्भ ने मध्य प्रदेश को हराया। दिल्ली में स्पाइस जेट इंडिया ओपन बॉक्सिंग चैंपियनशिप हुई, जिसमें भारत ने 40 मेडल जीते, जिनमें 8 गोल्ड थे और मेडल टैली को टॉप किया। आप बहुत सारे टॉपिक्स पर बहुत सारे वीडियो मेरे चैनल विज्ञान मास्टर मिक्स पर देख सकते हैं। 80% पिछले वर्ष वन लाइनर मेरे ही चैनल से आए थे। इतना तेज़, इतना जल्दी, इतना संपूर्ण करंट अफेयर्स आपको किसी और चैनल पर नहीं मिलेगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बाद में बेल आइकॉन दबाइएगा। थैंक यू वेरी मच।